إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدر الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم فمن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد حاضرين جماعة تمام قسم کی تعریف کبریائی بڑائی حمد و ثنا اللہ رب العالمین ہی کے لیے لائق اور زیبا ہے بعدہ بے شمار درود و سلام نازل ہوں تمام انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید معزز حاضرین ایمان باللہ یعنی اللہ رب العالمین کی ذات پر ایمان لانے کے نتیجے میں انسان کے اندر جو جو اوصاف پیدا ہوتے ہیں ان میں سے ایک اہم وصف توکل علی اللہ یعنی اللہ رب العالمین کی ذات پر بھروسہ کرنا توکل علی اللہ ایمان باللہ کا لازمی اور بنیادی تقاضا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے قوم سے کہا یا قوم ان کنتم آمنتم باللہ فعلیہ توکلوا ان کنتم مسلمین اے میری قوم کے لوگوں اگر تم واقعی اللہ رب العالمین کی ذات پر ایمان لے آئے ہو فعلیہ توکلوا تو اسی پر بھروسہ کرو ان کنتم مسلمین اگر تم مسلمان ہو توکل علی اللہ کو اس آیت میں ایمان اور اسلام کی صحت قرار دیا گیا ہے علامہ ابن القیم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں توکل علی اللہ آدھا ایمان ہے نصف ایمان ہے معزز حاضرین توکل علی اللہ عبادت ہے جس طرح اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرنا جائز نہیں ہے اسی طرح اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی اور پر توکل کرنا کسی اور پر بھروسہ کرنا جائز نہیں ہے ان معاملوں میں جن پر وہ قدرت نہ رکھتے ہوں مثال کے طور پر مردوں سے
वलियों से, पीरों से रिस्क की, औलाद की, या फिर दुनियावी मामलात में की फरावानी की, और अल्लाह रब्बुल आलमीन के दरबार में सिफारिश वगैरह की उम्मीद रखना, ये सब सारी चीज़ें शिर्क हैं। तवक्कल अल्लाह क्या है? तवक्कल अल्लाह यह है कि हर मामले में अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात पर भरोसा किया जाए। जो कुछ भी होगा, जो काम भी होगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से, अल्लाह रब्बुल आलमीन की मर्जी से होगा। रिस्क उतना ही मिलेगा जितना कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुकद्दर में लिख रखा है। नेमतें वही मिलेंगी जो अल्लाह रब्बुल आलमीन नवाजता जाए। इज्जत और जिल्लत का तन्हा मालिक अल्लाह रब्बुल आलमीन है। वो जिसे चाहे इज्जत देगा और जिसे चाहे जिल्लत। वो फायदा पहुंच कर रहेगा जो अल्लाह रब्बुल आलमीन पहुंचाना चाहे। उस नुकसान को कोई दूर नहीं कर सकता जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुकद्दर में लिख दिया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون। اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے, لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا, جو کچھ اللہ رب العالمین نے قسمت میں لکھ دیا ہے وہ پہنچ کر رہے گا, وہ مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون, وہ ہمارا آقا ہے۔ اور مومنوں کو اللہ رب العالمین کی ذات پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ तवक्कल का मतलब ये नहीं कि आदमी सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन पर तवक्कल कर ले, मेहनत और कोशिश ना करे और ये समझे कि उसको रिस्क मिल जाएगा। सिर्फ तवक्कल कर ले कि हमें बीमारी से शिफायाबी हासिल हो जाएगी, डॉक्टर के पास ना जाए, इसका ये मतलब नहीं। तवक्कल का मतलब ये है कि आदमी मेहनत करे, कोशिश करे, जद्दोजहद करे, फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात से उम्मीद रखे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन रिस्क अता करने वाला है। आदमी बीमार हुआ, उसे चाहिए कि वह डॉक्टर के पास जाए, वसाइल जो है, जो जराए हैं उनको अपनाए, फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन पर भरोसा करें कि बीमारी को दूर करने वाली जात अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात है। इस चीज का ख्याल रखा जाए। और ये वसाइल और जराए जो अपनाए जाते हैं, ये तवक्कुल के मनाफी नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी रज़ी अल्लाहु अन्हु को तवक्कुल का माना बतलाते हुए कहा, इक़िलहा व तवक्कल अलल्लाह, पहले तुम अपने ऊँट को बांधो, फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात पर भरोसा करो। यानी जो ज़राए हैं, जो असबाब हैं, उनको अपनाना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन की राह में जिहाद करना बहुत अफजल तरीन अमल है, मगर उससे पहले आदमी को उसके लिए तैयारी करनी होगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, वअद्दू लहुम मस्तताअतुम मिन कुव्वतिन व मिन रिबातिल खैल, के दुश्मनों के मुकाबले के लिए हर मुमकिन ताकत और फौजी घोड़ों को तैयार करो। अंबिया इकराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात पर सबसे ज़्यादा भरोसा करने वाले थे। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से अपनी बीवी और बच्चे को एक जंगल और बयाबान में छोड़ देते हैं, जहाँ जिंदगी गुजारने के कोई वसाइल, कोई ज़राए मौजूद नहीं थे, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से छोड़ देते हैं। और साथ में एक थैले में थोड़ा सा खजूर और एक मुश्केजे में पानी थोड़ा सा, और उसके बाद अल्लाह के नबी हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह से दुआ करते हैं, रब्बना इन्नी अस्कनतु मिन दुर्रियती बिवादिन गैरी दी दरअन عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون। اے پروردگارا, میں اپنی پاس اولاد کو تیرے بیت حرم کے پاس ایک وادی میں چھوڑ جاتا ہوں, غیر ذی زرع, جہاں کوئی کھیتی نہیں ہے, ربنا ليقيموا الصلاة, پروردگارا یہ اس لیے کہ یہ نماز قائم کرے, فَجَعَلْ أَفْئِدَةً مِنَ النَّاسِ تَهْوِي إِلَيْهِمْ وَارْزُقْهُمْ مِنَ الثَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَشْكُرُونَ, بس تو لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف مائل کر دے اور انہیں طرح طرح کے انواع اقسام کے پھل عطا کر تاکہ وہ تیرا شکریہ ادا کرے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی بیوی کو اپنے شیر پر دودھ پیتے بچے کو چھوڑ کر جاتے رہتے ہیں تو ان کی بیوی ان سے کہتی ہے, آپ ہمیں ایسی جگہ پر چھوڑ کر کہاں جا رہے ہو جہاں دور دور تک کوئی انسان تک نظر نہیں آتا, ना ही चरिंद परिंद है, ना ही खेती वगैरह है, कुछ भी नहीं है, जिंदगी गुजारने के कोई जराए मौजूद नहीं है, ऐसी जगह पर हमें छोड़कर कहाँ जा रहे हैं।
इब्राहिम अलैहिस्सलाम उनके सवाल का जवाब नहीं देते, आगे जाते रहते हैं। फिर वफा शार बीवी उनसे कहती है, क्या ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का हुक्म है? तो इशारे में हाँ में जवाब देते हैं। तो उनकी बीवी कहती है, तब तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें हरगिज़ ज़ाय नहीं करेगा। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से अपनी बीवी बच्चों को छोड़ रहे हैं, ये उनका तवक्कुल था। लेकिन साथ साथ जो जिंदगी गुजारने के ज़राए हैं उनको भी लिया, खजूर एक थैले में थोड़ा सा लिया और पानी, और उसके साथ साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ भी की। इंसान को तवक्कुल जो करना चाहिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन पर तवक्कुल करते हुए जो ज़राए उनको अपनाना चाहिए और अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ भी करनी चाहिए। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम गल्ला लेने के लिए अपने बेटों को बिस्र रवाना करते हैं, तो उन्हें नसीहत करते हैं, या बुनैया ला तदखुलू मिन बाब वाहिद वदखुलू मिन अबवाब मुतफर्रिका, ए मेरे बच्चों एक दरवाजे से दाखिल ना होना बल्कि अलग अलग जुदा जुदा दरवाजों से दाखिल होना। इसकी तफसीर में हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रदी अल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि उन्होंने ये इसलिए कहा कि उन्हें इस बात का अंदेशा था, इस बात का डर था कहीं उनके बच्चों को नज़र न लग जाए, इसलिए उन्होंने अपने बच्चों को ये नसीहत की। उन्होंने जब ये तदबीर अपना ली, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम आगे क्या कहते हैं, वमा उग्नि अन्कुम मिन अल्लाहि मिन शय इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह अलैहि तवक्कलतु वअलैहि फलतवक्कलिल मुतवक्किलून, फरमाते हैं कि मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से कोई मुकद्दर हुक्म तुमसे टाल नहीं सकता, हुक्म और फैसला सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन का है, मैं उसी पर भरोसा करता हूँ। और भरोसा करने वाले को चाहिए कि वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात ही पर भरोसा करे। मालूम ये हुआ कि तवक्कुल ज़राए को अपनाने के बाद, मेहनत और कोशिश करने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन पर तवक्कुल करना चाहिए, बग़ैर असबाब के तवक्कुल करना ये तवक्कुल के मुनाफी है। इसी तरह सिर्फ असबाब पर इन्हिसार कर लेना ये भी सही नहीं है, सिर्फ असबाब पर इन्हिसार कर लेना कि हमने ये काम कर लिया है अब तो हम कामयाब हो जाएंगे, ये सही नहीं है, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात पर भरोसा करना चाहिए। जंग हुनैन के मौके पर मुसलमानों की तादाद और भी जंगों से बहुत ज़्यादा थी और असबाब जंग भी वाफिर मकदार में थे और उन्हें अपनी कसरत पर जाम में मुबतला हो गए थे मुसलमान, उन्हें लग रहा था कि इस जंग में हम हार नहीं सकते। तो उन्होंने जब जंग शुरू हुई तो उनके सोच के बरखिलाफ शुरुआत में जंग जीतने के बजाय जंग शिकस्त की तरफ रुख कर लिया। जंग ने जंग जब हारने लगे तो लोग पीठ फेर कर भागने लगे, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें ललकारा, उन्हें अपनी गलती का एहसास दिलाया, फिर वापस पलटे और जम कर लड़े। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें कामयाबी से हमकिनार किया। शुरू में जो वक्ती शिकस्त हुई थी उसका तज़किरा करते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, लक़द नसरकुमुल्लाहु फी मवातिन कतीरतिन व यौम हुनैन इन अअजबतकुम कसरतकुम फलम तुग़नि अन्कुम शैअन व ज़ाक़त अलैकुमुल अर्ध़ु बिमा रहबत थुम्मा वल्लैतुम मुदबिरीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हारी मदद बहुत सी मौके पर की और हुनैन के दिन भी की जबकि तुम्हारी कसरत ने तुम्हें खुदपसंदी में मुबतला कर दिया था, हम की कैफियत में मुबतला कर दिया था, उस वक्त भी अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें थी और ये जो कैफियत थी ये तुम्हारी कुछ काम नहीं आई। ज़मीन अपनी कुशादगी के बावजूद, ज़मीन अपनी वसअत के बावजूद तुम पर तंग हो गई और तुम पीठ फेर कर भाग खड़े हुए। आज़िज़ हाज़िरीन, इंसान को अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात पर तवक्कुल करना चाहिए। जो इंसान अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात पर भरोसा करता है, एतमाद करता है, वो बहुत बड़े से बड़े मसाइब व मुश्किलात का हल करने का उसके अंदर हौसला पैदा हो जाता है। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को देख लीजिए, पूरी कौम उनके खिलाफ है, उनका ख़ानदान उनके खिलाफ है, उनके बाप खुद उनके खिलाफ हैं और उनको आग में डाला जा रहा है, उस वक्त भी वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात पर भरोसा करते हैं। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, अल्लाह रब्बुल आलमीन मेरे लिए काफ़ी है, वही बेहतरीन कारसाज है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनकी मदद की, आसमान से हुक्म आया, या नारु कूनी बर्दन व सलामन अला इब्राहिम, ऐ आग ठंडी हो जा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर सलामती वाली हो जा।
अल्लाह रब्बुल आलमीन पर इस कदर भरोसा किया करते थे। जंगे उहद के मौके पर मुसलमानों को बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा। 70 सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह अन्हु अजमाइन शहीद हुए, उतने ही जख्मी हुए। खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा सख्त चोटें आईं। उस वक्त अबू सुफियान, जो उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे, उन्होंने एक कहला भेजा कि हम मुसलमानों पर दोबारा हमला करने के लिए फौज तैयार कर रहे हैं। जब उन्हें ये बात मुसलमानों को मालूम हुई, ताकि उन्होंने ये इसलिए हुक्म भेजा कि मुसलमान डरे, लेकिन मुसलमान डरने के बजाय उनकी ईमानी कैफियत और बढ़ गई, उनका ईमान और बढ़ गया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, अल्लज़ीन क़ाला लहुमुन नास इन्नन नास क़द जमअउ लकुम फख़्शौहुम फ़ज़ादहुम ईमाना। जब लोगों ने उनसे कहा कि कुफ्फार तुम्हारे खिलाफ फौज जमा कर रहे हैं, फख़्शौहुम तुम उनसे डरो, फ़ज़ादहुम ईमाना तो इनके ईमान और बढ़ गए। क़ालू हस्बुनल्लाहु वनिअमल वकील, उन्होंने कहा अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे लिए काफ़ी है, वही बेहतरीन कारसाज़ है। इससे भी ज़्यादा संगीन हालत जंगे अहज़ाब के मौके पर, जब सारा की सारा अरब मुसलमानों, मदीने के मुसलमानों को सफ़े हस्ती से मिटाने के लिए उमंड आया था, और जिन लोगों से मुआहदा था, जो मदीने में यहूदी थे उनसे जो मुआहदा था, वो भी अहद चिकनी कर बैठे, मुआहदे को तोड़ बैठे और मुशरिकीन से जा मिले। उस वक्त मुसलमानों की जो हालत थी, मुसलमानों की जो कैफियत थी, कुरान उसके बारे में कहता है, इज़ जाउकुम मिन फौकिकुम व मिन असफल मिनकुम व इज़ ज़ागतिल अबसार व बलगतिल क़ुलूबुल हनाजिर व तज़न्नूना बिल्लाहि ज़ुनूना हुनालिका इब्तुलियल मुमिनून व ज़ुलज़िलू ज़िलज़ालन शदीदा। कुरान कहता है कि जब दुश्मन तुम पर चढ़ाए, तुम्हारे ऊपर से, तुम्हारे नीचे से, अमिन असफल मिनकुम व इज़ ज़ागतिल अबसार, और तुम्हारी निगाहें पथरा गईं, व बलगतिल क़ुलूबुल हनाजिर, तुम्हारे दिल हलक तक आ गए, व तज़न्नूना बिल्लाहि ज़ुनूना, और अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारे में तरह तरह की गुमान करने लगे, हुनालिका इब्तुलियल मुमिनून, और उस वक्त मोमिन बहुत शिद्दत के साथ आजमाए गए, बहुत बड़ी आजमाइश में मुब्तला किए, वज़ुलज़िलू ज़िलज़ालन शदीदा, और पूरी शिद्दत के साथ उनको झिंझोड़ दिया गया। हर तरफ से दुश्मन हमला करने के लिए तैयार है, मुसलमानों को मिटाने के लिए तैयार है। जब मुसलमानों ने ये कैफियत देखी, उनका ईमान घटा नहीं, उनका ईमान और बढ़ गया। अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात पर वैसा तवक्कुल करते थे। वलम्मा रअल मुमिनूना अल अहज़ाब क़ालू हाज़ा मा वअदना अल्लाह व रसूलह व सदक़ अल्लाह व रसूलुहु व मा ज़ादहुम इल्ला ईमानन व तस्लीमा। जब उन्होंने दुश्मनों को देखा, तो उन्होंने कहा, ये तो वो चीज़ है जिसका वादा अल्लाह और उसके रसूल ने हमसे किया है, अल्लाह और उसके रसूल ने सच कहा है, और ये चीज़ उनके ईमान में, उनकी इताअत व फरमाबरदारी में और बड़ा बढ़ गया, और उनके ईमान और उनकी इताअत व फरमाबरदारी इस चीज़ से और बढ़ गई। गोया वो सुबहान हाल से ये कह रहे थे, जान दी हुई उसी की है, जान दी हुई उसी की है, हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ। मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात पर भरोसा करने की वजह से आदमी बड़े से बड़े दुश्मन को आसानी के साथ ज़ेर कर सकता है। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि एक मरतबा जंग से लौटते वक्त एक दरख्त के नीचे थोड़ी देर आराम करने के लिए सब लोग लेटे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी लेटे, तो उतने में एक आदमी आया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवार उठाई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगा, मैं यमनाउका मिन्नी या मोहम्मद, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप बतलाइए मुझे, आपको मुझसे अब कौन बचा सकता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह, 3 मरतबा कहा अल्लाह, उसके हाथ से तलवार छूट कर गिर गई, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उठा ली, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तलवार उठा लिया, उससे पूछा, अब तू बता, तुझे मुझसे कौन बताएगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माफ़ी मांगने लगा, अपनी जान बख्शी के लिए फरियाद करने लगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे छोड़ दिया, जो अपने कौम के पास गया, कहा, जिक्तुकुम मिन अंदी खैरिन नास, मैं दुनिया के सबसे बेहतरीन आदमी के पास से आ रहा हूँ। तो एक दो चीज़ें, ये चीज़ हुई,
कि आदमी को अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात पर भरोसा करना चाहिए असबाब और ज़राए को अपनाने के साथ साथ, और आदमी को सिर्फ असबाब पर इन्हिसार नहीं कर लेना चाहिए बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात पर भरोसा भी करना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात पर भरोसा करने की वजह से बहुत सारे फवाइद हैं, उनमें से एक अहम फ़ायदा ये कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे बंदे को बेयारो मददगार नहीं छोड़ता। जो कोई भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात पर भरोसा करता है अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे बंदे को बेयारो मददगार नहीं छोड़ता। जहां दुनिया के सारे असबाब टूट जाते हैं, जहां कोई रास्ता नहीं नजर आता, ऐसे में इंसान को मायूस नहीं होना चाहिए बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात पर भरोसा करना चाहिए। इन यंसुरकुमुल्लाह फला गालिब लकुम व इन यखज़ुलकुम फमन दल्लज़ी यंसुरकुम मिन बादी। अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारी मदद करे तो किसी में दम नहीं कि तुम पर गालिब आ जाए। अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन साथ छोड़ दे तो कौन है तुम्हारी मदद करेगा। कभी भी ऐसी हालात आए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन पर भरोसा करना चाहिए। अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल आलमीन पर सबसे ज्यादा भरोसा करने वाले थे, चाहे हालात कितनी ही संगीन क्यों ना हो जाए उनका भरोसा अल्लाह रब्बुल आलमीन से कभी टूटता नहीं था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को रातों रात लेकर निकल गए फिरौन के पंजे इस्तिबदाद से बचाने के लिए, अपनी कौम को रातों रात लेकर निकल गए। जब फिरौन को ये बात मालूम हुई तो उनका पीछा करते हुए वो भी निकल गया। अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि मूसा अलैहिस्सलाम रास्ता भटक कर ऐसे रास्ते पर जा पड़े जहाँ आगे समंदर है। रास्ता आगे से बंद हो गया, पीछे फिरौन अपने लाओ लश्कर के साथ आ रहा है। जब मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने देखा कि आगे समंदर है, रास्ता बंद है, पीछे फिरौन अपने लाओ लश्कर के साथ आ रहा है, तो वो कह पड़े इन्ना लमुद्रकून, यकीनन हम पकड़ लिए गए, अब बचने का कोई रास्ता नहीं, यहाँ से निकलने का कोई चारा ही नहीं। मगर अल्लाह के रसूल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उन पर उनको अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात पर एतमाद और भरोसा था। जिस भरोसे के साथ उनकी कौम ने कहा हम पकड़ लिए गए, उससे कहीं ज्यादा भरोसे और एतमाद के साथ कहा कल्ला इन्ना मअया रब्बी सयहदीन, हरगिज नहीं, यकीनन मेरा रब मेरे साथ है, वो जरूर मेरी रहनुमाई करेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने समंदर में रास्ता बनाया, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम वहां से निकल गए और फिरौन को उसी समंदर में गर्क कर दिया। हजरत हूद अलैहिस्सलाम जब अपनी कौम को दीन की दावत देते तो उनकी कौम ने उनसे कहा कि हमारे माबूदों ने तुम पर बीमारी लाहिक कर दी है जिसके वजह से तुम ऐसी बहकी बहकी बातें कर रहे हो। तो हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने जो बात कही ये तवक्कुल की आला मिसाल है। कहा इन्नी उश्हदुल्लाह वअशहदु अन्नी बरीउ मिम्मा तुशरिकून मिन दूनिही फकीदूनी जमीअन थुम्मा ला तुंदिरून इन्नी तवक्कलतु अलल्लाहि रब्बी व रब्बी इन्नी उश्हदुल्लाह, मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन को गवाह बनाता हूँ और तुम भी गवाह रहो, मैं तुम्हारे माबूदों से बरी हूँ, उनसे मेरा कोई ताल्लुक नहीं, और तुम्हें जो साजिश करना है कर लो मेरे खिलाफ और मुझे मोहलत भी ना दो, क्योंकि मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन पर जो तुम्हारा और मेरा रब है उस पर भरोसा करता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में 13 साल आजमाइशी जिंदगी गुजारने के बाद जब अल्लाह रब्बुल आलमीन का हुक्म हुआ तो वहाँ से मदीना की तरफ हिजरत करने लगे। जब मक्का वालों को ये बात मालूम हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर पे हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथ हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु एक गार में पना ली, गारे सोर में। दुश्मन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तराश करते करते गार के दहाने तक पहुंच गए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये लोग अगर नीचे की तरफ देख लें तो हमें देख लेंगे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया ला तहज़न ला तहज़न इन्नल्लाह माना, गम ना करो, यकीनन अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे साथ है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा मा ज़न्नु क्या बाबक बिइथ्नैन अल्लाहु थालिथुहुमा, उन दो के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है जिनका तीसरा अल्लाह। इस तरह का तवक्कुल, इस तरह का भरोसा क्या करते थे। तवक्कुल का एक और फायदा यह है कि तवक्कुल की बरकत की वजह से इंसान को रिस्क अदा किया जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लौ अन्नकुम तवक्कलतुम अलल्लाह हक तवक्कुलिही लरज़क़कुम कमा यरज़ुकुत्तैर तक़दू खिमासन व तरूहु बितानन,
कि अगर तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात पर तवक्कुल करो, भरोसा करो। कैसा भरोसा? हक तवक्कुल ही, जिस तरह भरोसा करने का हक है, जिस तरह तवक्कुल करने का हक है, लरज़क़ अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें जरूर रोजी देगा। कमा यरज़ुकु तैर, जिस तरह परिंदों को, चिड़ियों को रोजी देता है, तगदू खिमासन व तरूहु बितानन, सुबह सवेरे जब वो अपने घोंसले से निकलती हैं तो खाली पेट होती हैं, जब शाम को अपने घोंसले में वापस लौट कर आती हैं तो पेट भरा हुआ होता है, आसुदा हाल होती है। तो यहाँ पर भी एक चीज, क्या आदमी को मेहनत करनी चाहिए? चिड़िया अपने घोंसले में बैठकर पेट नहीं भरती, बल्कि निकलती है, मेहनत करती है, कोशिश करती है, जो मिलता है फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन के मुकद्दर में लिखा है वो लेकर वापस लौटती है। इंसान को मेहनत करनी चाहिए रिस्क के लिए, कोशिश करनी चाहिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करनी चाहिए, गैर के दरबार पर नहीं, अल्लाह रब्बुल आलमीन के दरबार में दुआ करनी चाहिए। शायर अकबर इलाहाबादी ने कहा, खुदा से मांग जो कुछ मांगना हो एक बार, खुदा से मांग जो कुछ मांगना हो एक बार, यही वो एक जगह है जहां आबरू नहीं जाती। मुअज्जज़ हाज़िरीन, एक और फायदा ये है तवक्कुल का कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे बंदे के लिए काफी हो जाता है। वमन यतवक्कल अलल्लाह फहुवा हस्बु, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन पर भरोसा करता है, एतमाद करता है, तवक्कुल करता है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे बंदे के लिए काफी हो जाता है। एक और फायदा, सबसे बड़ा फायदा ये कि जो कोई भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात पर भरोसा करता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे बंदे को बगैर हिसाबो किताब के जन्नत में दाखिल करेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मशहूर हदीस, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत के 70,000 अफराद ऐसे होंगे जो बगैर हिसाबो किताब के जन्नत में दाखिल होंगे। 70,000 अफराद ऐसे होंगे जो बगैर हिसाबो किताब के जन्नत में दाखिल होंगे। उनकी सिफत बताते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यस्तरकूद वला यरकूद वला यतत्यरून वअला रब्बिहिम मतवक्कलून, जो झाड़ फूक नहीं करते, ना करवाते हैं, ना ही बदफाड़ी लेते हैं, वअला रब्बिहिम मतवक्कलून, बल्कि वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात पर भरोसा करते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात पर एतमाद, यकीन और तवक्कुल करते हैं। दुआ है रब्बुल आलमीन से कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें उन 70,000 अफराद में शामिल कर दें। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें तवक्कुल की जो अहमियत है, जो सिफात है, वह अपने अंदर पैदा करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो परेशान हाल है उनके परेशानियों को दूर फरमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो कोई बीमार है उनको शिफाए कामिला और आजिला अता फरमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो रिस्क के लिए परेशान है उनके रिस्क में कुशादगी पैदा कर दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो कर्ज में डूबे हुए हैं उनके लिए कर्ज से निकलने की सबील निकाल। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो बे औलाद है उनको साहिब औलाद कर दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो कोई परेशान हाल है उनके परेशानियों को दूर फरमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन आलम इस्लाम की मदद फरमा, मुसलमानों की मदद फरमा। जहाँ कहीं मुसलमान है अल्लाह रब्बुल आलमीन परेशान हाल है उनके परेशानियों को दूर फरमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम गुनहगार हैं, खताकार हैं, हमारे गुनाहों को बख्श दे, हमें माफ़ कर दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो कोई भी तेरी रहमत को जा चुके हैं उनकी मगफरत फरमा, उन्हें करवट कबर जन्नत नसीब फरमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन जब तक इस दुनिया में जिंदा रख, दीन इस्लाम पर, ईमान पर जिंदा रख, जब मौत आए तो कलिमे तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह पर आए। आमीन। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، بارك الله لنا ولكم في القرآن المجيد، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم.